बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। और आज की जो वीडियो है वो शुरू करेंगे। जो मैंने शाम को छोड़ दिए थे बछड़े, ये वीडियो आप देखेंगे शहजाद भाई के चैनल के ऊपर। और जो जानवर रह गए थे कल बछड़े, वो मैं आज आपको दिखाता हूँ इस दूसरे पार्ट में। ये जी माशाल्लाह शाह साहब, ये करो हम सीधा मड़ाया। ये जी शाहद भाई का बछड़ा है, कराची से है। ये चेक करें जी, चोलस्तानी बछड़ा माशाल्लाह। ये आ गया जी हबीबुर रहमान साहब का। हबीब भाई कराची से हैं जी। ये चोलस्तानी आ गया उनका। ये आ गया जी अली भाई सियालकोट से हटे। ये जी माशाल्लाह। एन करो इनू मड़ाया। ये आ गया जी अली भाई सियालकोट से, ये उनका छोटा बछड़ा। और ये आ गया जी आबद भाई का। ये दूध पी रहा था जब हमारे पास आया, और अभी माशाल्लाह इसका वज़न 300 से ऊपर जा चुका है। और ये आबद भाई इंशाल्लाह अगले साल लेके जाएंगे इसको। ये चेक करें माशाल्लाह जी। ये आ गया जी, ये भी बहुत छोटा आया था फैसल साहब का। फैसल साहब कराची से। तो अभी फैसल साहब जो है वो अगले साल के लिए जानवर 6-7 देख रहे हैं। 5 या 6 का मुझे फ़ोन आया था कि अच्छे जो हैं वो पिंक नोज़ के अंदर वो देख लेना चाहते हैं। ये चेक करें जी माशाल्लाह। ये आ गया जी खालिद साहब को। ए छड़ दो ज़रा, ज़िद्दी है। अच्छा, ये खालिद भाई का कराची से। हट जा यार। ये आ गया जी खालिद साहब का। ये आ गया जी साजिद शेख साहब हैदराबाद से। पिंक नोज़ के अंदर है ये। हाँ बस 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 ना करो, बनने हुए ना तंग होंगे जानवर। ये आ गया जी आसफ भाई इस्लामाबाद से। ये आ गया जी आसफ साहब का। और ये आ गया जी अब्दुल रहीम साहब का। चलो बहुत अच्छा, कराची से हैं जी। और ये जी माशाल्लाह चेक करें अली भाई सियालकोट। अच्छी हाइट है बछड़े की। ये जी 2 दांत है मेरा ख्याल। 2 दांत ये देखिए ऐसे। ये एक खीरा है ये। अच्छा खीरा, अच्छा अच्छा खीरा है, खीरा सही है। ये आ गया जी फैसल साहब का पिंक रोज़ है ना। हाँ जी। ये चेक करेंगे माशाल्लाह। और ये आ गया जी खालिद साहब का कराची से। ये चेक करेंगे। चलो छड़ दें। ये जी 62 नंबर हाशर साहब कराची से करिए तुम। ये जी हाशर साहब का। हाशर भाई कराची से। ये आ गया जी मुनीर भाई तुर्की से। कराची से, कराची में हैं वैसे वो, लेकिन पहले तुर्की में थे। अभी बात नहीं हुई काफ़ी देर से, शायद चले गए हों वापस। तो ये जी मुनीर भाई तुर्की से जी, उनका बछड़ा है चोलस्तानी माशाल्लाह। नाफ भी अच्छा है इसका, झालर भी इसका अच्छा है। और नाफ में भी बाकी सारे वजूद में माशाल्लाह प्यारा जानवर। ये चेक करें जी मुनीर भाई तुर्की से। और ये आ गया जी साजिद शेख साहब का। ये भी खीरा है, और मेरा नहीं ख्याल कि ये 2 दांत होगा अभी तक। ये जी पिंक नोज़ में है वैसे माशाल्लाह, बड़ा प्यारा जानवर है ना करिएगा। हाँ बस ये देखें।
चलो बस छोड़ दो। और ये आ गया जी हारस साहब का, माशाल्लाह जी अच्छा बछड़ा है। छड़ी हुई थी, छाड़ दो ना था को। हाँ हारस साहब, बिल्कुल माशाल्लाह पिंक नोज में। ये जी ये छोटे हैं अभी, ये तो 25 पर भी नहीं लगेगा। ये नईम साहब का है सिंध सांगड़ से। और ये बच्चियाँ भी उनकी है, ये है गैनी। ये तकरीबन इसी साइज़ में रहेगी। ए दंद देखियो भाई माड़ा है। मेरा ख्याल 2 दंद होगी होनी ये भी नईम साहब की है जी। दंद हिला रही कि नहीं? अच्छा हाँ हो जाएगी, चलो छाड़ दो बस। बहरहाल फिलहाल इसका साइज़ यही है। इनू पकड़ो ज़रा। ये आगे जी अपना अदनान साहब कराची से, ये उनकी फ़ीमेल आई है जी माशाल्लाह। चलो जी, ये 3 फीमेल हैं अदनान साहब की। बस बस अगर छाड़ दो जो ज़्यादा मान दी है ना तो छाड़ दो, वैसे ही दिखा दो। ये आ गई जी अदनान भाई की। ये इनमें से 2 तो हीट में आई हुई थी और बहुत ज़्यादा हीट में आई हुई थी, शोर ही बड़ा मचा रही थी वो। जब फीमेल आती है हीट के अंदर तो खाना भी छोड़ती तो नहीं, लेकिन कम बहुत ज़्यादा फीड अपनी कम कर देती है। तो ये जी माशाल्लाह चेक करें। और ये है एक, ये भी अदनान साहब की है जी माशाल्लाह जी। अरे हट मनाया, ये जी देखें। और ये जी बछड़ा आया है, और ये बछड़े ये फैसलाबाद का है। और ये शाहद भाई के साथ राब्ते में थे, ये जो दोस्त हैं जिनका मुझे नाम का नहीं पता ना, शाहद साहब ने मुझे बताया अभी। तो ये जी माशाल्लाह चोलस्तानी है, बड़ा अच्छा शौक़ है दोस्त का। झालर और नाफ कलर में भी प्योर चोलस्तानी है। ये आप देखें जी माशाल्लाह। और इन्होंने जो जहांगीर साहब का कड़ा ठीक इनू करियो, चलो बस सही कड़ा। और ये जो है ये अदनान साहब का है, ये 2 बछड़े अदनान साहब के हैं। ये भी न्यू एंट्री है बिल्कुल, अदनान भाई कराची से। वो जो बछड़ियाँ मैंने आपको दिखाई हैं अभी, वो अदनान साहब और हैं, और ये अदनान साहब और हैं। और ये जो बछड़ा आया है ये आया है जहाँ चौधरी जहांगीर साहब हैं लाहौर से। ये जी चौधरी जहांगीर साहब का है जी माशाल्लाह। ये वाला बछड़ा चोलस्तानी है। और ये बछड़ा भी अदनान साहब का है। मेरा ख्याल इनमें से एक या ये 2 शायद वो अगले साल पे लेके जाएं, कुछ मुझे ऐसा कह रहे थे। और ये चोलस्तानी है, और आप देखेंगे इंशाल्लाह अगले साल तक बहुत बड़े बन जाएंगे। ये अभी हैं भी खीरे। ये जी कराची के, ये जी शमीम साहब कनाडा से, ये फ़ीमेल उनकी है जी। ये चेक करें माशाल्लाह। इसके भी जो बाल हैं, कई जानवरों के बाल बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं, और बड़े तो सबके होते हैं, किसी की ज़्यादा बढ़ जाते हैं, किसी के ज़रा कम बढ़ते हैं। बाकी इस महीने में इंशाल्लाह ये मार्च तक ये गिर जाएंगे, लास्ट तक मार्च के। और ये जो बछड़ी आई है ये अशरफ साहब की, ये पिंक नोज़ आप इसे कह सकते हैं। ये इसके कान के ऊपर दूसरा कलर है। ये प्रेग्नेंट है। और ये आगे जी नुमान साहब की बछड़ी। बस भी ये चेक करें जी। और ये भी अशरफ साहब का आ गया ब्लैक बुल माशाल्लाह जी।
ये आ गया जी अब्दुल रहीम साहब, कराची से हैं जी माशाल्लाह। कलर तो बछड़ों को उन्होंने बड़ा अच्छा पसंद किया है, ग्रे कलर है ऊपर से। ये आप देखें जी माशाल्लाह, ये ऊपर वाली साइड से अगर देखेंगे तो बाकी बछड़ों को चेक करें। दूसरा भी सेम कलर में ही है तकरीबन, ये जोड़ी आ गई। और ये भी अब्दुल रहीम साहब का ही है। अरे ये चेक करें जी। और ये आ गया जी उनका नुकरा भी नहीं, ये भी कान इसके भी बैक से दूसरे कलर में है, पिंक नोज आप इसे कहेंगे। माशाल्लाह वैसे अच्छा है, फेस अच्छा है। ये देखें जी, ये भी अब्दुल रहीम साहब का है। ये आ गया, ये सुलेमान साहब का। इन्हों सीधा करो ज़रा। ये चेक करें जी सुलेमान साहब। छड़ियों बनाए धीरे। सुलेमान भाई कराची से हैं। और ये आ गया जी आसिफ साहब इस्लामाबाद से। ये बछड़ा उनका माशाल्लाह बड़ा फिट है, इसकी परफॉर्मेंस सारी अच्छी है, वेट, हाइट, लेंथ, नाफ, झालर। तो आसिफ भाई ने ये कमाल का दाना लिया है। अल्लाह पाक सेहत और तंदुरुस्ती वाला मामला करे, पर करो मड़ा है। तो ये आसिफ साहब का माशाल्लाह बड़ा प्यारा जानवर है। ये बहुत अच्छा बछड़ा तैयार होगा, बस भी बस। और ये आ गया जी साजिद शेख साहब का। मेरे सामने सूरज है, मैं दूसरी साइड से दिखाता हूँ, 1 मिनट। चल भाई चेक करें माशाल्लाह। बस बस बस, छाड़ दो। ये चेक करें जी, ये आ गया जी शाहद साहब का। शाहद भाई कराची से। ये माशाल्लाह अच्छा है बछड़ा उनका। ओहो, ये झालर देखें, और नाफ में माशाल्लाह अच्छा है, भी छोटा है। और ये हमारी है बछड़ी। ये आ गई जी अपना नुमान साहब की। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। इसकी एक आंख ख़राब है, बचपन से ही इसकी एक आंख को मसला था। और ये आ गया साथ में जी अब्दुल रहीम साहब का चोलस्तानी। और ये आ गया जी अब्दुल रहीम साहब का एक। ये चेक करें जी माशाल्लाह। और ये आ गई जी बछड़ी नुमान साहब की। इसको लगे थे हीट वाले टीके हीट पर लाने के लिए, उसको प्रोटोकॉल भी आप कह सकते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी, और जिस जानवर को भी ये किस फीमेल को भी लगते हैं तो एक दफ़ा तो वो दूध भी ड्राई कर देती है, और उसका जिस्म जो है वो बड़ा कमज़ोर होता है। उसको भी लगे थे बिल्कुल हड्डियाँ निकल आई थी, लेकिन अब माशाल्लाह 2 माह के अंदर अंदर दोबारा से ये बेहतरीन हो गई हैं। वो बड़े वाली तो ज़्यादा अच्छी हो गई है। ये न्यू एंट्री आई है, ये अशरफ भाई की। और बाकी इनके बच्चे भी आपको दिखाता हूँ मैं। ये देखें जी, नुमान साहब का। ये आ गया जी नुमान साहब का। और ये नईम साहब से सांगड़ से उधर फिर दी बच्ची। और ये आई है एक पिंक नोज़ वाली छोटी बच्ची, ये अशरफ साहब की है जी, इनकी गाय के साथ आई है। और खुला फिरदा बच्चा ये हर साहब का ना। ये जो इधर बांधे हुए हैं ये खुरलियों के अंदर घुस जाते हैं, अंदर खड़े हो जाते हैं, 1 मिनट नहीं गुजरने देता। अंदर जाते साथ ही अंदर पहले पेशाब गोबर, ये दोनों ऐसे ही हैं। गोबर करेंगे और ना वो खाना अपने लिए ये इस काबिल छोड़ते हैं, और ना दूसरों के लिए, सारा ख़राब। तो इनको भी इधर लकड़ी की खुरली पे, इनको 2 को लेके आए स्पेशली। वो तो अभी छोटे हैं, वो दूसरी खुरलियों के ऊपर नहीं जाते।
तो ये यहाँ इनको पानी दिया जाता है, यहीं सारी फीड इनको दे दी जाती है। ये जी माशाल्लाह बकरियों का माल है। इनमें ये एक छतरा जो है ये है सुलेमान साहब का। ये भी इसके ऊपर ऊन है, इसकी ऊन एक आधे दिन में उतर जाएगी। इन्होंने बच्चे कितने बकरियां दे? अच्छा उधर फिर दे। ये जी तो आज की वीडियो इतनी जी। अपनी दवाओं में याद रखिए और अपना और अपने इस YouTube चैनल का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। दवाओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।